दम से सील टाइट कर सकते हैं। अब आप आराम करें, दम पुख्त बिरयानी अपने आप बन जाए। और हाँ, सबसे जरूरी इंग्रेडिएंट मत भूलिए, वो है आपका प्यार। अरे बाप रे, अरे बाप रे। हाँ, मेरा में काय पोचला तू? मेला में काय पोचला? काहे पोचा मेला में? माले तुको? चुने, अरे बाप रे, बाप रे। बक बक बक, बाप रे बाप, बक बक। भागना, सीधा भागना। कहाँ भागेंगे? ए ए बेटा, कहाँ भागेंगे? कहाँ भागेंगे? बक। कम है। चुमू दे, चुमू दे। अच्छा, ऐसे चलेगा? हाँ, अरे बाप रे, खाली बकता चला। ये कितना प्यार से बक बक कहाँ? बाप रे, कहाँ कुत्ता आ गया? कहाँ कुत्ता आ गया? बाऊ बाऊ, कहाँ कुत्ता आ गया? कहाँ कुत्ता आ गया? कहीं बात? बाप रे, बक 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 बक। मिठाई को बात सुनेगा? मम्मी का बोला ले? मम्मी का बोला? देखो बात सुनेगा? मम्मी का बोला दे? बक। आज आज हो गया मेरा।